टन टन, तो आज मैं बनाने जा रही हूँ मैगी। वैसे तो मार्केट में कूलर मैगी, पिज्जा मैगी, पास्ता मैगी, फलाना ढिमकाना, चुन चुन मैगी, ये सब आते रहता है। आपको कौन सी वाली मैगी पसंद है कमेंट्स में बताना। मैं तो सिंपल सी बनाने वाली हूँ, जिसमें मैं प्याज, टमाटर और गार्लिक को फ्राई कर लूंगी। उसके बाद मैं डालती हूँ घर का कुछ सब्जी मसाला, थोड़ा सा नमक और थोड़ा थोड़ा पानी करके इसको भूनते रहती हूँ। उसके बाद सबसे पहले डालेगा मैगी मसाला और हमारी मैगी। तो जब तक मेरी मैगी रेडी होती है तब तक कमेंट्स में बताओ कि आप कैसी वाली मैगी पसंद करते हो, फ्राइड या फिर नॉन फ्राइड। मुझे तो फ्राइड मैगी बहुत पसंद है। अच्छा, वेज या नॉन वेज ये भी बताना। वाओ, खुशबू तो बहुत अच्छी है, खा के देख। आए हाय, मेरे हाथों में जादू तो है यार। मिलते नहीं ब्लॉग में, बाय बाय।